Hello and good afternoon. Thank you so much for being with us here today. This film is actually special to us for many reasons. Of course, it marks the debut of yet another director that Dharma Productions has launched. And thanks to Shashank, he has actually he's been a solid mentor to so many of his directors. And we've had Raj Mehta, who's given us a lot of good news at the end of the year. And now we have Bhanu coming in to scare us in February. For us at Dharma Productions and at Z, I think our endeavor is to create a franchise with this, a horror franchise. Now, Dharma Productions has dabbled with horror in 2005, and that was a scary experience for us. But we intend for the fear to be in the film and not out of it. So I hope that the audience globally, worldwide, and all of India gives this film, Bhoot, The Haunted Ship, all the love so we can do Bhoot 2 and something else along with that. I'm going to actually show you the trailer, which we are all very excited and chuffed about. The film releases on the 21st of February, and this is our first look, and then we'll chat lots later. Thank you. Ladies and gentlemen, that was our trailer for Bhoot. As I said, it releases on the 21st of Feb at a theater very close by to you. I want to actually share on this platform some very critical, crucial, and important people behind the making of this film and the ones in it as well. I'd like to call the CEO of Dharma Productions first, Apurva Mehta, on stage. Z has been a very strong collaborative partner with us, especially this year. We've had a great run with them, with Kesari and Good News. And we hope that that great run and that solid run continues in 2020 as well. Please welcome the CEO of Z Studios, Sharik Patel. Shashank, as I said, has mentored lots of young filmmakers and continuing the ethos and tradition of Dharma Productions of launching new directorial talent every year. Bhanu has tirelessly worked with him through the making of this film and even before that on Shashank's film experiences. I think it takes a lot for a director to play it forward and pay it forward. So please welcome Shashank Khetan. And now to our very hardworking and solid, sincere debut director, who walked in saying that he only wants to ever make horror films, which scared the daylights out of me because that's the one genre I don't watch at all. And even when I saw Bhoot, I saw it with my hands covered, so I don't know how much of the film I've really seen. Please welcome the debut director of Bhoot, Bhanu Pratap Singh. A good horror film needs a solid screenplay, but a good horror film also needs to be anchored, pun intended, by a solid, solid lead artist. And we are very grateful that Vicky Kaushal is that leading artist. Please welcome Vicky Kaushal on stage. All right, ladies and gentlemen, thank you so much again for being with us. This is our core team. Yeah, this is our core team. Before I actually call on to questions, there's one important person that I'd like to share the stage with. This is Somen Mishra, who actually heads our project development team, film and digital, and has been a very strong resource. At least to me, he has been a very strong creative resource because there's only that much creativity that possibly exists in me, and some may even argue with that at all. But I think he's been a solid support, so thank you, Somen. So this is the core team of Bhoot, and we're very happy to take your questions related to the film and us related to the film, and that's what we would really like. सवाल आपसे जिस तरीके से परी में अनुष्का शर्मा ने डेयर किया कि उन्होंने इस पे लीड रोल किया, स्त्री बहुत अच्छी हिट हुई, क्या आपको ऐसा लगता है कि पहले जो ए लिस्ट के जो आर्टिस्ट होते थे वो नहीं आते थे सुपरनैचुरल सब्जेक्ट में, लेकिन अब ये बहुत अच्छे से फ्रंट में आ रहे हैं, तो क्या इसका कारण ये है कि जो बड़े प्रोडक्शन हाउस हैं वो इस सब्जेक्ट को, इस तरह के जॉनर को सपोर्ट कर रहे हैं? आई थिंक ये ऐसा जॉनर है मैम, जैसे आप जानते हो कि वर्ल्ड वाइड ये बहुत पॉपुलर जॉनर है, इट्स वेरी ऑडियंस फ्रेंडली. हमने सब देखा होगा द कंज्यूरिंग सीरीज एंड वेरियस अदर आइकॉनिक हॉरर फिल्म्स, बहुत ही पॉपुलर जॉनर है. सिर्फ हमारे इंडियन सिनेमा में बहुत कम बनता है. एक किस्म का टेम्पलेट हॉरर फिल्म बन चुका है मच बिफोर द 80s, इवन बिफोर दैट 90s में, इन द 2000s
2000s, बहुत सारे ऐसे हॉरर एक्सपीरियंसेस रहे हैं, बट आई हैव टू से एंड आई एम नॉट सेइंग इट बिकॉज इट्स आवर फिल्म, कि हमारी जो फिल्म है वो प्योर हॉरर है. इसमें हमने ना गानों का सहारा लिया है, जो एक फिल्म में एक छोटा सा मोन्टाज गाना है, बट देयर इज नो, वी आर नॉट प्रमोटिंग सॉन्ग्स. इसमें ऐसे कोई टिटिलेशन वाली बात नहीं है, इट्स अ सॉलिड स्टोरी टेलिंग ऑफ अ हॉरर फिल्म. तो मेरे हिसाब से ये दिस इज अ फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड, एंड आई होप एंड आई एम ग्रेटफुल दैट विकी कौशल हेल्म द फिल्म विद अस, क्योंकि इट गिव्स अस अ लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस कि ऐसी फिल्में बन सकती हैं, हम इसी फ्रेंचाइज को आगे ले जाना चाहते हैं. एंड आई जस्ट थिंक इट एम्पावर्स अस व्हेन वी हैव स्ट्रांग टेक्नीशियंस एंड स्ट्रांग आर्टिस्ट हु एक्चुअली कॉन्ट्रीब्यूट अलॉन्ग विद अस टू अ जॉनर, ऐसा जॉनर जो ज्यादा हमें ज्यादा दिखने को नहीं होता. हाय करण, यू आर राइट दिस साइड. माय क्वेश्चन इज फॉर यू एंड विक्की. सो माय क्वेश्चन इज कि पहली बार धर्मा एक हॉरर फिल्म में हाथ आजमाने जा रहा है, तो क्या ऑफ स्क्रीन कभी कोई ऐसा हादसा हुआ है कि आपको डर लगा हो? विकी, ये सवाल का जवाब तो देना चाहते हो, क्योंकि वो बहुत मुझ पर हंस रहे थे ये ट्रेलर देखते हुए. मैं एक्चुअली मैं करण से कह रहा था, व्हेन द ट्रेलर वाज बीइंग प्लेड, सो आउट ऑफ एवरीवन एल्स करण मस्ट बी द वन पर्सन हु सीन द ट्रेलर द मोस्ट. एंड यहाँ अभी तक कुछ म्यूजिक भी नहीं आया था, वो भूत आया भी नहीं था, और यहाँ ऑलरेडी रिएक्शन मिलने शुरू हो गए थे. तो मैंने कहा आप बहुत गलत ऑडियंस हो एक हॉरर फिल्म के लिए, कि डायरेक्टर इन एनी केस सोचेगा कि ये तो बहुत अच्छी पिक्चर बना ली मैंने. सो बट यहाँ पे आई वुड लाइक टू क्लैरिफाई, मी करण एंड शशांक, ऑल थ्री ऑफ अस आर वेरी स्केयर्ड ऑफ हॉरर फिल्म्स. Very, very scared of horror films. He's the only guy who's very, very enthusiastic. And that's how it should be. So, hum safe hands mein the ki director at least hai ki wo horror film mein dekhte hain aur horror film mein wo pasand karte hain. Par kya aapke saath koi aisa hadsa hua hai off screen? हादसा अब वो हॉरर का तो मुझे पता नहीं. हाँ छोटे मोटे मतलब ऐसे हो जाता था कि सीढ़ी गिर गई तो हमें बड़ा मजा आता था कि शायद भूत है सेट पे ये बोलना, या दरवाजा सिर पे गिर गया तो ऐसा लगता था. तो एक्सीडेंट भी हुए पर ऐसा कुछ नहीं कि हॉरर कुछ हुआ हो. बट और हम बहुत एक्चुअली इक्विप्ड है ऑलरेडी, हम बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि हमारी इंडस्ट्री में जीते जागते बहुत सारे भूत भी हैं, तो भूत से डर नहीं लगता अभी हमें. माय सेकंड क्वेश्चन इज फॉर विक्की ओनली. इतने सारे रोल्स और वेरिएशन करने के बाद, जस्ट अ स्टार्टअप ऑफ योर करियर, सो ऐसा कौन सा रोल है जो आपका ड्रीम जॉब होने वाला है, लाइक तख्त में भी आप नजर आने वाले हैं? हाँ जी. एक पीरियड ड्रामा फिल्म है, लेकिन अब कौन से रोल में, विच इज योर ड्रीम रोल? मेरा एक्चुअली इन दिस लाइनअप काफी ड्रीम्स पूरे हुए हैं. हॉरर मैंने कभी सोचा नहीं था मैं कर पाऊंगा, और मैं करना चाहूंगा, बट व्हेन आई रेड द स्क्रिप्ट आई रियली फेल इन लव, बिकॉज मुझे सच में बहुत डर लगा ऑन अ स्क्रिप्ट लेवल ओनली, पढ़कर ही. तो मुझे लगा ये ऑडियो विजुअल में जब कन्वर्ट होगा तो बहुत ज्यादा वो एक्सपीरियंस अच्छा होगा. सो आई जस्ट जंप्ड इनटू इट. बट येस अगेन फॉर तख्त, इट वॉज ऑलवेज अ ड्रीम टू यू नो प्ले अ हिस्टोरिकल फिगर एंड अ कैरेक्टर एंड बी अ पार्ट ऑफ अ फिल्म विच इज उस दौर में है जो हमने देखा नहीं है, और वो फिल्म के जरिए हम ऑडियंस तक पहुंचा सके. सो आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर दैट ऑल्सो. हेलो हेलो, मेरा नाम आरती सक्सेना है. यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल आई लव हॉरर फिल्म्स. तो एक तो वो था कि फिल्मों से पहला प्यार, आई नो नो वन सेज दैट, बट मेरे लिए पहला प्यार मेरी हॉरर फिल्म में थी. एंड आई इंसिस्टेड बिकॉज I worked with Shashank Khaitan on Humpty Sharma Ki Dulhan. I was his assistant director. So, जब मैं इनके पास ideas लेके गया था, धर्मा है, romantic comedy बनाएगा, horror तो दूर दूर तक नहीं बनाएगा. So, even I was writing a romantic comedy और मैं शशांक के पास गया कि मैंने एक idea लिखा है, ये बहुत अच्छा है. तो शशांक ने सुना और दो घंटे बाद मुझे फोन किया कि नहीं काम करेगा और कुछ नया idea है. I said, एक बहुत ऐसा नहीं हुआ था. इन्होंने आइडिया ला के दिया कि उन्होंने जो फिल्म पिच की थी वो एग्जैक्टली हम्प्टी शर्मा की कॉपी थी. तो मैंने बोला यार मैंने कम से कम DDLJ की कॉपी बनाई, तुम कम से कम कोई आइकॉनिक फिल्म की तो कॉपी बनाओ. एंड देन प्लीज कंटिन्यू. तो फिर मैंने इसका एक आइडिया लेके गया. मैंने कहा देख ऐसे ऐसे है, शिप पे मेरा एक आइडिया, ऐसा ऐसा एक इंसिडेंट हुआ था, और मेरे को लगता है इसमें पूरी एक फिल्म है और एक हॉरर फिल्म है. सो पर मुझे लगता नहीं कि धर्मा प्रोड्यूस करेगा. वो कहता क्यों नहीं, कहता करते हैं ना, तू लिख, धर्मा को शॉक करते हैं, ऐसी स्क्रिप्ट लेके जाएंगे वो कहेंगे पागल हो गए हो. और फिर जब वो स्क्रिप्ट पढ़ेंगे तो देखते हैं क्या होता है. सो आई थिंक इन अ लॉट ऑफ वेज शशांक हैज इंस्पायर्ड मी, एंड ही वाज द मेन रीजन दैट आई गॉट ऑन टू द पेपर एंड स्टार्टेड राइटिंग दैट फिल्म एंड फिनिश राइटिंग एंड देन वी पिच्ड इट टू करण. एंड या
I have no booth moment personally, but I remember हम shoot कर रहे थे कुछ कुछ होता है के लिए. We were shooting in Scotland. और वो Scotland की सड़कों पर और jungles में और ये एक Loch Ness monster की बहुत चर्चा होती है कि there's a Loch Ness monster in that area and territory. तो मैं एक्चुअली सो रहा था, हम एक इन में रह रहे थे और दो दिन बाद हम टाइटल सॉन्ग शूट करने वाले थे कुछ कुछ होता है का. बट फारा खान मेरे साथ थी रेकी पे. तो हम देखते हम सूप वूप सैलड वैलड खा के बड़ा हेल्दी स्टाइल हम बेडरूम चले गए सोना. जल्दी उठना था तो कुछ करीबन 10 या 11 बजे ढाक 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 मेरे दरवाजे पे कोई बैंग करा था. तो लिटरली आई गॉट अप विद अ स्टार्टल एंड आई वेंट टू द डोर. इट वाज फारा खान जो कोई मिक्की माउस पजामा सूट में पहनी हुई व्हिच वाज वेरी क्यूट एंड माइल्डली स्केरी एज वेल. बट शी सेड के आई स्वेयर मेरे कमरे में कोई भूत है. आई फेल्ट द प्रेशर ऑफ समथिंग ऑन मी एंड आई वाज लाइक व्हाट आर यू सेइंग. सो शी सेइंग आई एम टेलिंग यू आई कैन नॉट स्लीप इन अ रूम, आई हैव टू शेयर द रूम विद यू. तो दैट्स व्हाई शी स्लेप्ट एंड शी वाज अफ्रेड राइट थ्रू दैट नाइट. शी केप्ट लुकिंग लेफ्ट राइट के कोई है. And she got me a little worried. मैं ऐसे ठीक था लेकिन उसका खौफ देख के मैं ज्यादा डर गया. So that's the only close to ghost story that has happened in my life. Hi, मेरा नाम रवि गुप्ता है from Filmy Fever. My question is to Vicky and Apurva. In front of you, in camera row. Here. Hi. Vicky, first of all, मैं कहना चाहूंगा जो ट्रेलर है शानदार, दिमाग को हिला दिया है इस ट्रेलर ने. Thank you. सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि आप कोई भी किरदार निभाते हैं तो एक माइंडसेट आपका रहता है, ठीक है. उरी में हमने अलग माइंडसेट देखा, ये टोटली एक अलग जॉनरा है. यहाँ पे आपने किस तरह का प्रिपरेशन को ध्यान में रखते हुए यू नो इनएक्ट किया है पूरा किरदार? यहाँ पे एक्चुअली मेरे लिए बहुत बड़ा लर्निंग एक्सपीरियंस था हॉरर जॉनर, बिकॉज देयर वर सम थिंग्स व्हिच आई वाज नॉट प्रिपेयर्ड फॉर एज एन एक्टर. जैसे हर बाकी अगर कोई कॉमेडी करें या ड्रामा करें कोई इमोशनल सीन करें, सो बिटवीन एक्टर्स यू कैन लीव इट टू द मोमेंट ऑल्सो. कि आप एक हद तक रिहर्स करते हो एंड देन यू सी कि उस मोमेंट पे क्या फील आएगा एंड देन यू लीव इट टू द मोमेंट ऑल्सो. यू सरेंडर इट टू द मोमेंट एंड देन यू क्रिएट समथिंग कि उस मोमेंट पे कुछ आ गया यार, वो शायद अगले टेक में भी ना आए. बट हॉरर एक जॉनर ऐसा है जहाँ पे अब जब आपने ट्रेलर देख लिया है तो यहाँ पे मुझे सब कुछ जानना पड़ रहा था कि अच्छा मुझे पता है कि अगर मैं चलूंगा तो 5 कदम बाद दरवाजा खुलेगा अपने आप. तो ये मुझे पहले से बताया गया है तो मुझे पता है कि ये होगा और उसका रिएक्शन मुझे देना. आई कांट लीव एनीथिंग टू द मोमेंट. सो ये काफी टेक्निकल और यू नो बड़ा डिटेल सा हो जाता है और बहुत ट्रिकी सा हो जाता है स्पेस, जो मैं एक्सपोज नहीं था उसके लिए. जैसे जो कई बार होता है कि कुछ कुछ चीजें आप पोस्ट में क्रिएट करते हैं, तो इस बार पहली बार था जब मैं डायरेक्टर से पूछ रहा था यार कि तुम बैकग्राउंड कैसा सोच रहे हो, बैकग्राउंड म्यूजिक कैसा सोच रहे हो. बिकॉज कई बार वो भी हो सकता है कि आप एक रिएक्शन दो और म्यूजिक आ रहा है तो आपका रिएक्शन चल जाएगा. शायद वो अगर साइलेंस में खेल रहा है तो आपका कुछ ज्यादा ही सटल लगेगा और ऑडियंस तक वो रिएक्शन पहुंचे ही ना. तो ये सब टेक्निकल चीजें काफी पता करने वाली थी जो मेरे लिए बहुत नया ग्रामर था एज अ जॉनर. सो फॉर मी इट वाज क्वाइट अ लर्निंग एक्सपीरियंस टू बी अ पार्ट ऑफ दिस फिल्म. सो आई हैड अ ग्रेट एंकर इन दैट सेंस इन भानु, बिकॉज ही इज सो वेल वर्स्ड विद द वर्ल्ड ऑफ हॉरर जॉनर. उन्होंने इतनी पिक्चरें देखी हैं एंड ही इज रिटन सो मेनी ड्राफ्ट्स ऑफ दिस फिल्म इटसेल्फ. So he knew what he wanted. He knew how this film is going to play out till the very end. So that really helped me a lot. Okay. दूसरा सवाल मेरा सर अपूर्वा सर से है. इंडियन सिनेमा की अगर बात की जाती है और हॉरर जॉनरा की बात आती है तो यू नो हम देखते हैं कि काफी कम उस पर अटेंशन दिया जाता है प्रोड्यूसर्स के द्वारा, हम ज्यादातर देखते हैं. लेकिन अब क्योंकि आप यू नो आप आ चुके हैं बैनर के तले, आपकी फिल्म बन रही है, तो क्या कहेंगे किस तरह की उम्मीद रख रहे हैं आप इंडियन ऑडियंस से? और ट्रेलर तो बहुत ही शानदार लग रहा है, क्या हम इसके नेक्स्ट फ्रेंचाइज भी देख सकते हैं आने वाले वक्त में? I mean to begin with, I think 2020, like Karan rightly said, is truly a transition year for us, you know, because from all about loving the family, it's now all about scaring the family. Of course, we are very thankful to Bhanu, and I think, like you rightly said, for a horror film, you need a director with a lot of technical expertise who understands the genre very well, and it's not an easy genre to do. World over, it's very successful. It's extremely underdeveloped in India because it's a very special genre, and like Vicky said, you need great actors and a lot of technical knowledge. So we are hoping that this one does exceptionally well and we're able to scare everyone on the 21st, and part 2 and part 3 will follow to scare you even more. Hello, mera sawal Aarti Saxena Apoorv ji se hai. Yeah. Hi.
पहली बार आप वेंचर ये भूत की फिल्म लेकर आ रहे हैं, तो वो भी करण जौहर के साथ, जो कि रोमांटिक फिल्मों के लिए फेमस है, तो आपको नहीं लगा कि आप कुछ रोमांटिक फिल्में देते, डराने वाली फिल्में, वो भी करण जी के साथ? मैम, जैसे करण जी ने कहा, हमने थोड़ी फिल्में बनाई जिनके कलेक्शन से हम बहुत डर गए थे. अच्छा. इसलिए आई थिंक नाउ वी आर क्वाइट ब्रेव एंड आई थिंक वी आर रेडी टू फेस एनीथिंग. एंड ट्रूली आई थिंक द स्क्रिप्ट वाज सो फैंटास्टिक. आई मीन व्हाट शशांक एंड भानु एंड सोमिन हैव डन टुगेदर इज रियली इनक्रेडिबल. एंड ट्रूली वी फील लाइक दिस इज गोइंग टू बी क्वाइट स्पेशल. और करण जी से मेरा सवाल है कि 2005 में आपने काल बनाई थी, जो कि काफ़ी अच्छी थी और मतलब आज भी याद की जाती है वो फिल्म. और बट मैम, यू आर वेरी पोलाइट, थैंक यू सो मच, थैंक यू वेरी वेरी मच, थैंक यू. अजय देवगन, क्योंकि आप शायद हिंदुस्तान में पहली ऐसी महिला हैं या इंसान हैं जिन्होंने काल की तारीफ की हो. आई मीन आई डोंट एज आई हैव टू से दैट आई एम प्राउड ऑफ एवरी फिल्म दैट हैज कम आउट. कुछ चली हैं, कुछ नहीं चली हैं, लेकिन आई रिमेंबर कि मैं जब काल में नहीं डरा था तो मैं बहुत डर गया था. तो आई थिंक वो इस फिल्म में मेरे साथ बिल्कुल नहीं हुआ, क्योंकि मैंने जब भूत देखी थी अपने एडिटिंग रूम में, जब भानु और शशांक ने मुझे दिखाई थी, तो मैंने आधी, मैं अपने पिलो के साथ में गया था और मेरी आंखें में वाज कवर्ड राइट थ्रू द स्क्रीनिंग. मैं बहुत मैं ओवर ड्रामेटिक हूं जब मैं ऐसी फिल्में देखता हूं, मैं चिल्लाने लगता हूं सीट में एंड ऑल दैट. सो आई एम द वर्स्ट ऑडियंस एंड पॉसिबली द बेस्ट ऑडियंस फॉर ऑल. नहीं, एक्चुअली मुगले आजम भी स्टार्ट में नहीं चली थी, लेकिन वो बाद में हिट थी. तो जरूरी नहीं है कि कोई फिल्म अगर फ्लॉप है तो मतलब वो खराब है. आजम को कहां एक डब्बे में डाल रहे हो. आई मीन लाइक मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका, लेकिन आप बस छोड़ दो 2005 में जो रह गई बात वो रहने दीजिए. अच्छा, तो मेरा सवाल ये है कि कहानी मतलब आपकी फिल्म में हमेशा कहानी रहती है. सॉरी सॉरी, आपकी फिल्म में हमेशा कहानी होती है. जी, तो ये एक्चुअली इसमें बहुत स्ट्रॉन्ग कहानी है. हाँ, वही मुझे पूछना था. एक्चुअली ये ट्रिगर इसका जो है, इट्स फ्रॉम अ ट्रू इंसिडेंट. हम सब मुंबई वाले हैं और हम सब जानते हैं कि देयर वाज अ शिप दैट केम आउट ऑफ नोवेयर, इट वाज डॉक्ड फॉर अ फ्यू डेज. तो आई थिंक वो ट्रिगर वहीं से था. सो भानु ने एक फिक्शनल, एक रियल इंसिडेंट को लेके एक फिक्शनल हॉरर कहानी बुनी है, जिसमें आप लोग ने धर्म को नहीं ऐड किया है. कोई भी धर्म नहीं है इसमें, लाइक कब्र नहीं दिखाई है या चर्च का नहीं दिखाया, ऐसा बिल्कुल नहीं है. ऐसा कहानी में ही हमारा धर्म है और इस फिल्म की, और हम धर्मा हैं.